ये मेरे गांव का रास्ता है। इधर से बाज़ार गए थे और बाज़ार करके हम लोग आ रहे हैं और बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुंदर जगह है, बहुत ही अच्छा नज़ारा है, बहुत फ्रेश एयर है। बागान है इधर में आपका रेस्ट करने का भी जगह है। इधर से थोड़ा आगे जाएंगे तो आपको गांव मिलेगा। गांव फिर इधर से भी रास्ता है गांव में जाने का, इधर से भी रास्ता है गांव जाने का, इधर से भी रास्ता है गांव जाने का। ये हम लोग साइकिल चला रहे हैं।